कौन राति शोले काश स्टार्ट हो जाउची गलारे कर्कश लगी रोची एवं निद हेउनी बहुत लोक यह नॉर्मल कोल्ड भाभी थांती किंतु यह चेस्ट एवं थ्रोट इरिटेशन रो साइन होता है सेथिपाई राति शोइबा पूर्व एक पात्र गैस उपरे बसांतु एवं सेथिरे एक कप पानी ढालंतु एबे सेथिरे आपण गोटे छोट खंड अदा को अल्प क्रश करी पकई दियंतु एबे आपण याकू 2 मिनिट पर्यंत भल भाबे बॉईल करंतु आपण चाहिले एथिरे चिमुटाए हळदी गुंड एवं 4 ରୁ 5टी तुलसी पत्र मध्ये पकई परिबे हेले यह ऑप्शनल अटे तापरे गैस बंद कर दियंतु एवं एहाकू छाणी नियंतु जेबे एहा अल्प ठंडा होई जिवो तेबे आपण एथिरे आधा चामच महू मिसांतु एवं एहाकू भलो भाबे मिक्स कर दियंतु राति रे सोइबार 10 ରୁ 20 मिनिट पूर्व आपण एहाकू सेवन करंतु एहार सेवन करी देखंतु देखिबे राति रे काश कम हेबो गला रिलैक्स लागिबो एवं निद मध्ये भलो आसीबो किंतु मने रखंतु खाली गोटे दिन रो सॉल्यूशन एनफ नुहे सेथिपाई 7 डे कोल्ड कप रीसेट करिया पई फुल प्लान लॉन्ग वीडियो रे कहि अछि तळे देखा जतुबा लॉन्ग वीडियो ऊपर क्लिक करी आपण से वीडियोटी को देखि परिबे।